कौन असुविधा होची मोर शूटिंग शूटिंग करिनी ए बेकोटा काटुजी शूटिंग करके बेक काटुची हां तो शूटिंग पूरा करिया पड़ी सप्ताह को कितने दिन करिया पड़ी मैं सप्ताह कितने दिन करिया पड़ी 5 थर 5 तो करिया हां तो बेक पेन होता है लंबा निश्वास न ना छाड़ो उठला कितने जोरे काटला दी छाड़ो फ्री लगला फ्री लगला 1 मिनट में बात चेंज कर दे अच्छा लग रहा है तो हमारा 5 स्टार के स्टार 5 स्टार रो 5 स्टार वेरी गुड थैंक यू और जो मैंने दर्शक मैंने देखते तुम फैन जो मैंने अच्छा कौन कहना चाहो ये आसवे ना नहीं कि आसिक ट्रिटमेंट है तो कहीदेले मैंने आसो समस्त भल लग रहा है